लगातार चल रही खांसी चाहे कैसी भी हो, सूखी या कफ वाली, 1 मिनट में तुरंत बंद। तुलसी सबके घर में आसानी से उपलब्ध हो जाती है। इसके अद्भुत फायदे हैं खांसी और जुकाम के लिए, लेकिन तुलसी पत्तों को गलती से भी चबाकर न खाएं, वरना नुकसान करेगी। प्रयोग कैसे करना है वह बताने से पहले, अगर आप सच्चे दिल से आयुर्वेद की कदर करते हैं तो वीडियो को लाइक करके हमें फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं आप सभी से आशा करता हूं कि आपका कोई भी सवाल किसी भी बीमारी से संबंधित होगा तो आप नीचे लिखकर अवश्य पूछेंगे, ताकि मैं आप सभी का जवाब दे सकूं। तो नीचे लिखकर अवश्य पूछें। 10 से 15 तुलसी पत्तों को तोड़कर धो लीजिए और मिट्टी के बर्तन में 1 गिलास पानी डालकर उसमें तुलसी पत्ते डालकर गैस पर पकाने के लिए छोड़ दें, धीमी आंच पर। इसमें आधा इंच छोटा अदरक और हल्दी का टुकड़ा भी डालें और 2 काली मिर्च भी डालें। इसे तब तक पकाएं जब तक आपका पानी आधा ना हो जाता। इस औषधि का सेवन करने से खांसी चाहे कितनी भी पुरानी हो, जड़ से खत्म होगी।